इस मनूफ दौर में लोगों के पास अपने बच्चों को देने का वक्त नहीं है इन जैसे वाले देन के लिए क्या पैगाम है औलाद में वक्त देने के लिए चार चीजें सिखानी है औलाद को आमतौर पर बैन अलमाहब और बैन अमसालिक रवदारी को बहुत कम फरुख दिया जाता है तो इसका कोई मुस्बत असर हुआ लोग इंटरनेट से नाम ढूंढ कर रखते हैं और उसके बाद नाम रखने के बाद उसके मन असर शुरू हो जाते हैं तो क्या? रसूर, रसूर के नाम है। दोस्ती का क्या होना चाहिए कुछ लोग आजकल के इस दौर में लोगों के पास अपने बच्चों को देने का वक्त नहीं है तो क्या इस तर्ज अमल से उनकी नफसियात और सेहत पे असर पड़ेगा आपके लिए इन जैसे लिए क्या पैगाम है चार चीजें हैं अकबर बादशाह के साथ एक शख्स हस्ती होती थी उस दौर की हस्ती थी आलिम थे बकायदा उनके जरा मुख्तलिफ थे वो कहते थे चार चीजें सिखानी है औलाद को रहनी बहनी कहनी और सहनी बीरबल कहने लगा कहने लगा कि अगर चारों कायनात के सिमतों की हकूमत मुझे मिल जाए ना और ये चार लफ्ज़ आप मुझे देते मेरे पास हुकूमत हो और आपको ये चार लफ्ज हो इतने वजनी लफ्स है कहनी रहनी बहनी और सहनी कहना कैसे है रहना कैसे है बहना कैसे है बैठना कैसे है और सहना कैसे है ये चार चीजें कभी कभी किताबों से सोशल मीडिया से नहीं ये तो सोहबत से दिल के दिल के साथ कैफियत मुंतकिल होती है इससे मालूम मिल जाएंगी किताबों से उसका इनकार कहां करता हूं सिखाती तो है जी। सोशल मीडिया सिखाता है लेकिन अगर तरक्की और तरबियत चाहिए देखिए दो लफ्ज हैं एक है तालीम एक है तरबियत किताबों सोशल मीडिया से तालीम मिलेगी जी, बिल्कुल और अगर तरबियत चाहिए तो वो फिर साथ सीन, रहने से सीना मिले इसलिए औलाद को वक्त देना फिर औलाद में वक्त देने के लिए इंसान की उम्र बड़ी हो जाती है वो ठंडी तार बन जाता है वो गर्म तार है फिर उनकी सहनी भी पड़ती है वो कहते हैं ऐसा नहीं है वो कहते हैं

कोशिश आमतौर पर बैन अमजाहब और बैनलिक रवादारी को बहुत कम फरुख दिया जाता है लेकिन हमारे अफ्तरी में आपने इस चीज़ को बहुत फरोख दिया सबको आपस में मोहब्बत का पैगाम दिया तो इसका कोई मुस्बत असर हुआ बहुत ज्यादा हुआ इस वक्त मेरे तस्वीर खाने में शिया देवबंदी बरेलवी एहिस मौजूद है अलहमद शिया अपनी नमाज पढ़ता है एहल अपनी पढ़ता है और अपने वक्त पे रोज़ा खोलते हैं और मोहब्बत है और उनको कोई तरछी और तीखी नजरों से नहीं देखता बिल्कुल ऐसे ये आप महसूस करें जी सिख मेरे पास आए हिंदू आए क्रिश्चियन ईसाई आए सेकुलर लोग आए फकीर का कश्कोल है सारे फकीर के खोटे भी खरे भी सब मुझ जैसे खोटे वो खरे सारे सारे फकीर के हैं बिल्कुल फकीर तो सबको लेके चलता है कौन उसकी बारगाह में क्या है मुझे कोई खबर मेरे मेरे लिए इhtmराम जरूरी है हाँ दिल की बात नहीं कह सकता कि ये मैं बाहर से कर रहा हूं या अंदर से कर रहा हूं वो मुखले सोना एक नंबर था या दो नंबर था दुकानदार था या ईमानदार था वो इससे पहले मौत से पहले मैं अपने मुखले सोने का दावा नहीं कर सकता वरना रवादारी मोहब्बत प्यार सबको लेके चलना एक कोशिश है जी दावा नहीं बिल्कुल ऐसी अल्लाह करे चलती रहे लोग इंटरनेट से नाम ढूंढ ढूंढ के रखते हैं और उसके बाद नाम रखने के बाद उसके मनफी असरा शुरू हो जाते हैं तो क्या रसूर, आले रसूर के नाम बेहतर है।, के के है अच्छा फिर नाम रखते हैं फिर नाम के असर होते हैं हजूर ने सल अल्लाह ने एक बंदे से पूछा तेरा नाम क्या है कहा मेरा नाम मुर है मुर कहते हैं कड़वे को मैं नहीं तेरा नाम हलू हैलवे मीठा है जी बिल्कुल एक बंदे से पूछा तेरा नाम क्या कहा शहाब शहाब कहते हैं शोले को वह नहीं नहीं बैठ जा नामों को हजूर ने वादियों के नाम बदले जगों के नाम बदले सिर्फ़ से मदीना रखा बिल्कुल जानवरों के नाम बदले जगह जगह नाम नामों का जिंदगी पे असर है और नामों का जिंदगी पे वो असर है गुमान से बाला तरह मुझे भी याद है एक साहबी उन्होंने फरमाया आपका नाम कहता है मेरा नाम नज़ीर है फिर हजूर ने फरमाया आज तुम्हारा नाम बशीर है नज़ीर से मुलाद डराने वाला बशीर से बिशारते देने वाला हाँ, फैलाने वाला बिल्कुल बहुत अच्छा हमारे एक साहब थे वो कहने लगे किसी को उन्होंने चंदा लेने के लिए भेजा मुझे बताने लगे एक का नाम अब्दुल सत्तार था एक का नाम अब्दुल गनी था अब्दुल सत्तार के पास ना जाना वो सतारी देगा पर्दा करेगा गनी के पास जाना सखावत करें सखावत करें बिल्कुल सारे अब दस्तार तो एक जैसे नहीं जी लेकिन नाम का असर दोस्ती का क्या मैार होना चाहिए कुछ लोग कहते हैं दोस्त बनाए कुछ लोग कहते हैं दोस्त से बचे दोस्ती किस तरह की करनी चाहिए हमें। वो दोस्त जो अल्लाह से मिला दे और उसके हबीब से मिला दे और उसकी मोहब्बतों से मिला दे कहा तीन चीजों का ख्याल करना एक दोस्त के इंतख्या में एक पेशे के में इंतारे आमदनी का रिस्क का जरिया क्या है एक मकान के खरीदने के इंतबा में कि वहां का माहौल और पड़ोस कैसा है तीन चीजों का ख्याल पेशा जो भी मिल जाए मिल जाए और मेरी नस्लें उस रिस्क से पले दोस्त जो भी मीठी चिपनी और बातें करने वाला नहीं नहीं और मकान जहां भी मिल जाए नहीं इन तीन चीजों का इंतखाब अक्लमंद लोग करते हैं सेहतमंद जिनका जहन होता है और जो सोच समझ के इन तीन चीजों का इंतखा करते हैं बड़ों की बात है मकान का इंतखा में कुछ सिमत का फर्क भी होता है कि हाँ। इस सिमत में मकान ले हाँ। इस सिमत में मकान ले एक बात मुझे बहुत पुराने आदमी ने बताई थी कि वो मकान जिसके ऊपर सूरज ढलते हुए धूप पड़ती है जो सूरज निकलता है ना हाँ। वो धूप तेज नहीं होती ढलती बहुत आग होती है कहा कि जिस मकान पे यानी इस सिमत में हो कि सूरज की ढलती धूप उस पर पड़े उसके पेंट उसकी गाड़ियों का रंग उसकी चीजें खत्म हो जाती हैं, बहुत जल्द का ख्याल सूरज की ढलती धूप उस पर ना पड़े। सिमत का बिल्कुल। इसी तरह दोस्त की भी का दोस्त, अन्नास वाला दीन खलीले इंसान तो दोस्त की जिंदगी दोस्त के मजहब पे होता है दोस्त की तरतीब पे होता है